ये निकाय का एसी मैं सर्विस करने के लिए आया हूँ। इसके अंदर जो है ना कस्टमर की प्रॉब्लम है कि खर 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 करके आवाज़ आती है, तो डायरेक्ट आवाज़ नहीं आती। कस्टमर से मैंने पूछा तो डायरेक्ट आवाज़ नहीं आती है, चलते चलते थोड़ी देर बाद जो है ना इसके अंदर आवाज़ आना चालू हो जाती है। और अंदर के जो चैम्बर है, चैम्बर भी अंदर के साफ़ है। तो अभी मैंने जब इसको चेक किया तो इसकी जो चैम्बर की बैक साइड उसमें कचरा है। तो जो इसकी कूलिंग कैपेसिटी भी अच्छी है और जो है ना चेंबर भी इसका साफ़ है एकदम। चेंबर साफ़ होने के बाद लेकिन इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, ये खश खश करके आवाज़ करता है। कस्टमर ये कंप्लेन है कि यार रात में जब मैं सोता हूँ ना खश खश का आवाज़ करता है। तो ये जो चेंबर इसकी जो बैक साइड होती है ना, बैक साइड में अपना इसका कचरा है, वो जो अपना ये इस्तेमाल करते हैं ना अगरबत्ती वगैरह, उसका इसके अंदर प्रॉब्लम। आप देख रहे हो वैसे खश खश करके आवाज़ आ रही होगी आप लोगों को। तो इसका जो है ना सारा मसला इसी चीज़ का है। इसके अंदर जो है ना मैंने ये वाइट वाइट करके दवाई डाल दी है, शायद आपको आवाज़ आ रही होगी। तो ये चैम्बर के अंदर जो कचरा होता है, घाटा कचरा जो बाहर नहीं आता, तो उसके लिए डाला है। चैम्बर दिखने में साफ़ है लेकिन अंदर मिट्टी और कचरा है इसके अंदर। तो कोशिश कर रहे हैं कि ये हल हो जाए। ऐसे मतलब हल हो जाता है, अब अंदर जब डस्ट होता है तो खर खर करके आवाज़ आता है। ये चैम्बर की जो बैक साइड पे जो होता है ना चैम्बर, उसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही है। तो इसके अंदर मैंने दवाई डाल दी है। दवाई डालने के बाद अभी मैं इसको अच्छे तरीके से मार रहा हूँ और अभी देखते हैं क्या है क्या नहीं है। इसका कचरा जो है ना सारा जो है ना बैठ जाएगा। हमेशा इस्तेमाल किया करें, मैं तो सोडियम का इस्तेमाल करता हूँ, बाकी अलग अलग मैकेनिक का अलग अलग स्टाइल है, अलग अलग तरीके से लोग अलग अलग चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। तो आप देख सकते हो इसमें चेंबर में कितना फ़र्क आ गया। आपकी जो है लेफ़्ट साइड पे जो है ना थोड़ा कचरा है और राइट साइड पे कचरा है। तो मैं इसको प्रेशर मार रहा हूँ, देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से ये साफ़ हो रहा है। इसके अंदर जो डस्ट है वो सारा इकट्ठा है। इसको जो है आपने अच्छे तरीके से ऐसे ही दवाई डाल के आपने अच्छे तरीके से इसको मार लेना है। सोडियम दवाई आती है, देख सकते हो कितना कचरा निकल रहा है और ये नीचे बाल्टी में भी जा रहा है। देख रहे हो रिजल्ट आपके सामने आ गया है। ठीक है, क्लियर हो गई है, जाली वाली एकदम साफ़ हो गई है और जो कचरा है वो निकल चुका है। फिर भी हम लोग और थोड़ा प्रेशर मारेंगे, जितना प्रेशर मारेंगे उतना अच्छा है। ये पूरा काला पानी निकला है इसके अंदर से एकदम, लेकिन फ्रंट में आप देखोगे तो बिल्कुल साफ़ है। लेकिन इसकी जो बैक साइड की जो चैम्बर है ना उसमें वो बड़ा कचरा है। तो इसीलिए दवाई डाल के कभी कभी सर्विस किया करो। जो अगरबत्तियाँ वगैरह इस्तेमाल करते हैं, जो ऑयली सिस्टम होता है वो सारा इसके अंदर से जो बैक साइड में होता है ना फंस जाता है। बाकी ब्लोअर विलोर को तो मैंने देख लिया है, ब्लोअर विलोर एकदम साफ़ है। चैम्बर भी देखो कैसे चमकने लग गया है। बहुत प्रेशर मारा, प्रेशर मारने के बाद एकदम बहुत सारा कचरा भी निकला। अभी ये ओके रेडी हो गया, पानी भी नीचे बहुत सारा गिरा है। तो अभी हवा का प्रेशर इसका ज़बरदस्त हो गया। तो इंशाल्लाह फिर अगली वीडियो में मिलेंगे। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।